हमें तो लग रहा हमारी जिंदगी जहाँ से शुरू है वहीं पे खत्म हो जाएगी। वही रोज रोज का ड्रामा, आज सब्जी क्या बनेगी, आज दाल कौन सी बनेगी, वही रोज रोज की किचकिच। हमें तो लग रहा अपनी जिंदगी में हम कुछ कर ही नहीं पाएंगे। तो मम्मी तुम्हें किसने रोका है? जो तुम्हारा मन आए वो करो। कैसे करें? हमारी कोई इज्जत भी है इस घर में? यहाँ अनपढ़ गंवार गांव के ठेठ देहाती लोग विदेश घूमने जा रहे हैं। अब कौन चला गया विदेश? उनको जानते हो? वो कोमलिया को। अरे तुम्हारी कोमल मौसी, वो हमारे सामने 4 बार फेल हुई हाई स्कूल में हैं, और वो चली गई वॉशिंग मशीन घूमने के लिए। हम यहीं पड़े रजैया कंबल घरी कर रहे हैं। वॉशिंग मशीन? अरे वो वॉशिंग मशीन नहीं होता है, वॉशिंगटन होता है, वॉशिंगटन। हाँ ठीक है, हमारे दोनों एक ही जैसे आएंगे। हमारे नसीब में तो वॉशिंग मशीन ही लिखी थी।